So students, in today's lecture, we will study the reactivity of halogens towards hydrogen and then oxygen and the other compounds. All the halogens produce salts. So they are known as salt producers, means halogens. Halogen is a Greek word. It means the salt producers. So hydrogen can react with all the halogens to give the hydrohalic acid, or another word is hydrogen halides. But the affinity for hydrogen decreases as we go from fluorine to iodine, and the reason for it is decrease of the electronegativity. Fluorine ki electronegativity sabse zyada hame pata hai. See, fluorine, क्लोरीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन, तो इसको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा फ्लोरीन की, जिससे हाइड्रोजन इससे रेडिली रिएक्ट करता है, और आयोडीन की रिएक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है. तो उसका रीज़न यही है, डिक्रीज इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. हाइड्रोजन हैलाइड्स डिजॉल्व इन वाटर टू फॉर्म द हाइड्रोहैलिक एसिड. सो रिमेंबर, इन एक्चुअल HF, HCl, HBr एंड HI all are generally gases. Okay, HF is found in liquid form due to the hydrogen bond. Some of the properties of hydrogen halides given. Chalo table ki koi value learn nahi karni hai. To main ab learn karne ki baari aati hai kiski? Ye statement ki. Acidic strength ka order kya hai? HF, HCl, HBr, HI. Yaad rakho ye. So the stability of these halides decrease down the group due to decrease in bond dissociation enthalpy. Bond dissociation enthalpy in order. HF ki bond dissociation enthalpy sabse jyada, that means it is a weak acid. HCl, HBr and HI. To chalo is table mein learn karne ko kya aaya? First, reactivity towards hydrogen decreases in a group. Acidic strength increases in a group. Bond dissociation enthalpy decreases in a group. Okay, so this is the reactivity of halogens towards hydrogen. Next is reactivity towards oxygen. तो चलो, oxygen से वो कैसे react करेगा? So remember, halogens form many oxides with oxygen, but most of them are unstable. Fluorine form two oxides, OF2 and O2F2. जिसमें हमें याद रखना है, तो याद हो तो 11th में ये पढ़े थे आप कैसे? Exception of the oxidation number of oxygen. Generally, oxygen का oxidation number हम लेते थे negative, -2. कुछ ऑक्साइड्स हम लेते थे, पेरोक्साइड अगर होते हैं तो फिर -1, सुपर ऑक्साइड्स देन -1/2, एंड सम फ्लोराइड्स, ऑक्सीफ्लोराइड्स कंपाउंड में ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस पॉजिटिव होगा. यहाँ पे OF2 में वो +1 होगा. देखो ऐसे OF2 लिया तो इसमें +2, और O2F2 अगर हम लेते हैं तो इसमें +1, मतलब पॉजिटिव होगा. Next, however, only OF2 is thermally stable. Again, sirf OF2 thermally stable hai. At 298 Kelvin, and these oxides are essentially oxygen fluorides because of the higher electronegativity of fluorine. Okay, both are the strong fluorinating agents. ये OF2 और O2F2 दोनों fluorinating agents हैं. उसमें O2F2 का main use होता है plutonium. वो convert करता है PuF6 में. Okay, और ये जो PuF6 है वो volatile liquid है. Okay. And this reaction is used in removing the plutonium as a PuF6 from the spent nuclear fuel. Nuclear fuel ka matlab hai, to generally aapko pata hoga, radioactive, matlab jo
एटॉमिक रिसर्च सेंटर होते हैं कि जिसमें से ये फिशन, इसको हम बोलते हैं फिशन रिएक्शन, यूरेनियम का हम फिशन करते हैं जिससे छोटे छोटे एटम्स मतलब मॉलिक एटम्स मिलेंगे और साथ में बहुत सारी हीट प्रोड्यूस होगी और इस हीट से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। तो बाद में जो लास्ट में बचता है, जो न्यूक्लियर फ्यूल बचता है, दिस इज स्पेंट न्यूक्लियर फ्यूल, तो उसमें से प्लूटोनियम अगर हमें अलग करना है तो सिंपली उसके अंदर O2F2 पास करो, जिससे क्या होगा, ये कंपाउंड अनस्टेबल है जिससे ऑक्सीजन और फ्लोरीन दोनों इजिली रिमूव हो जाएंगे और फिर वो फ्लोरीन रिएक्ट करेगा प्लूटोनियम से, मतलब ये फ्लोरीनेटिंग एजेंट है, आगे लिखा ना वर्ड यहाँ पे, इट इज अ फ्लोरीनेटिंग एजेंट। ओके, सो दिस इज द रिएक्टिविटी टुवर्ड्स ऑक्सीजन। चलो इसमें मेन याद रखने को क्या आया, OF2 A2F2 दोनों का ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव है, दोनों में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव है। यहाँ पे ये जो कंपाउंड्स है वो फ्लोरीनेटिंग एजेंट्स, और यूज़ क्या है, स्पेंट न्यूक्लियर फ्यूल में से प्लूटोनियम अगर हमें रिमूव करना है एज अ PuF6, तो उसमें एज अ फ्लोरीनेटिंग एजेंट O2F2 यूज होता है, नॉट OF2। रिमेंबर हियर O2F2 इज यूज्ड। तो इससे बहुत इसके रिलेटेड बहुत सारे आपको ऑप्शंस दे सकते हैं, XCF4, XCF2, लेकिन यहाँ पे कौन सा यूज होता है, सिर्फ वन एंड ओनली O2F2। ओके, नेक्स्ट, क्लोरीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन, दे फॉर्म ऑक्साइड्स हैविंग द ऑक्सीडेशन स्टेट +1 to +7। चलो लास्ट लेक्चर में मैंने वो आपको समझा दिया था कि कैसे +1 कब बनता है, +3 कब बनता है, 5 कब बनेगा और 7 कब बनेगा, तो यहाँ पे वो डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, पॉसिबल हो तो फिर प्रीवियस लेक्चर देख लो आप। अ कॉम्बिनेशन ऑफ काइनेटिक एंड द थर्मोडाइनेमिक फैक्टर्स लीड टू द जनरली डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्साइड्स फॉर्म्ड बाय द हेलोजन्स, ICl और Br, ये ऑर्डर याद रखो, मतलब आयोडीन के ऑक्साइड सबसे ज्यादा स्टेबल, मोस्ट स्टेबल आयोडीन के और लीस्ट स्टेबल ब्रोमीन के। द हायर ऑक्सीडेशन द हायर ऑक्साइड्स ऑफ द हेलोजन ट्रेंड टू बी मोर स्टेबल देन लोअर वन, मतलब अगर मैं ClO2 लिखूँ और Cl2O7 लिखूँ तो Cl2O7 ज्यादा स्टेबल है क्योंकि हायर ऑक्सीजन हुआ ना, हायर ऑक्साइड्स, इसलिए। चलो यहाँ पे एग्जाम्पल देख लो, क्लोरीन के ऑक्साइड्स कौन कौन से हैं, सो फर्स्ट इज Cl2O, ClO2, Cl2O6 एंड Cl2O7, सो दीज आर हाईली रिएक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, टेन टू द एक्सप्लोड, एक्सप्लोड भी होते हैं। ClO2 इज यूज्ड, चलो ये याद रखो MCQ के लिए, ClO2 इज यूज्ड एज अ ब्लीचिंग एजेंट फॉर द पेपर पल्प एंड द टेक्सटाइल्स इन वाटर ट्रीटमेंट। ओके, सो अगेन ClO2 वो एज अ ब्लीचिंग एजेंट यूज होगा, कहां पे, पेपर पल्प पे और टेक्सटाइल्स। ब्रोमीन ऑक्साइड्स, चलो अब ब्रोमीन ऑक्साइड की बारी आई, तो जी ये जो ब्रोमीन ऑक्साइड्स है कौन कौन से, Br2O, BrO2 एंड BrO3 आर द लीस्ट स्टेबल हेलोजन ऑक्साइड्स। ओके, एंड एग्जिस्ट ओनली एट लो टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर पे वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, मतलब ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए यूज होते हैं, सो दे आर वेरी पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स। चलो अब बारी आई आयोडीन ऑक्साइड्स की, तो आयोडीन ऑक्साइड्स कौन कौन से हैं, I2O4, I2O5 एंड I2O7, दीज आर इनसॉल्यूबल सॉलिड्स एंड डीकम्पोज ऑन हीटिंग, जब भी हम हीट करेंगे तब ये डीकम्पोज हो जाएंगे। उसमें मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट ये I2O5 इज वेरी गुड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट
and it is used in the estimation of carbon monoxide. कार्बन मोनोक्साइड के एस्टिमेशन में ये I2O5 यूज होगा एमसीक्यू के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट. तो आपने देखा होगा क्लोरीन की बात आई यहां पे, ब्रोमीन और आयोडीन तीनों की बात आई, और उसमें हर एक आपको एक एक लाइन पर्टिकुलर दे दी, यहां पे ClO2 दे दिया. ओके, सिमिलरली यहां पे आपको I2O5 दे दिया, और उस टाइम पे ऑप्शंस देखो यही होंगे I2O4, I2O5, I2O7, फिर BrO3 रख देंगे, फिर बोलेंगे कि फिर कार्बन मोनोऑक्साइड के एस्टिमेशन में कौन सा कंपाउंड यूज होता है. आंसर इज I2O5. कौन सा कंपाउंड? I2O5. ओके, नेक्स्ट. चलो, रिएक्टिविटी टुवर्ड्स मेटल्स. सो वी नो दैट हेलोजन्स हैव greater tendency to react with the metals. Okay, तो देखो यहां पर कुछ examples आपको दिए हैं. Bromine, when it reacts with the magnesium to give the MgBr2. So halogens react the metals to form the metal halides. And for example, bromine reacts with the magnesium to give the magnesium bromide. द आयोनिक कैरेक्टरिस्टिक, अब आप याद रखो यहाँ पे MF की आयोनिक कैरेक्टरिस्टिक हाइएस्ट और सबसे कम होगी MI की, वेर M इज मोनोवेलेंट मेटल लाइक सोडियम, देन पोटाशियम, देन रुबिडियम, सीजियम एक्सेट्रा. इफ अ मेटल एग्जिबिट्स मोर देन वन ऑक्सीडेशन स्टेट, सो द हैलाइड्स इन हायर ऑक्सीडेशन स्टेट will be more covalent than the lower one. मतलब SnCl4 और SnCl2 दोनों में कौन सा ज्यादा covalent? SnCl4. PbCl4 and PbCl2, तो PbCl4 is more covalent. SbCl5 and SbCl3, SbCl5 is more covalent. UF6 and UF4, then UF6 is more covalent. Covalent characteristic, चलो वो तो पता होगा आपको. जो ionic जस्ट मैं चलो दोनों में यहां पे एक्सप्लेन कर देता हूं. सी, एट फर्स्ट वी आर टेकिंग एन आयोनिक बॉन्ड, सेकेंड इज अ कोवेलेंट बॉन्ड, चलो स्टार्ट करते हैं कोवेलेंट बॉन्ड से. वी नो दैट इन अ कोवेलेंट बॉन्ड, सपोज वी आर टेकिंग HCl, so between hydrogen and chlorine a covalent bond is formed, but due to more electronegativity of chlorine both of the electrons means bond pair is attracted towards chlorine, so on chlorine partial negative charge is obtained, on hydrogen partial positive charge is obtained. ओके, तो HCl में हाइड्रोजन और क्लोरीन, तो क्लोरीन बना माइनस डेल्टा, हाइड्रोजन बना प्लस डेल्टा, इन एक्चुअल बॉन्ड वाज कोवेलेंट, बट हियर आयोनिक कैरेक्टरिस्टिक इज बॉन्ड ड्यू टू द डिफरेंस ऑफ द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कोवेलेंट बॉन्ड होगा तो उसमें ये जो पार्शियल चार्ज आप लिखते हैं जिससे इसके अंदर आयोनिक कैरेक्टरिस्टिक इंक्रीज हुई, ओके, तभी वो प्लस डेल्टा माइनस डेल्टा बोलते हैं ना हम, दैट इज द आयोनिक कैरेक्टरिस्टिक इज बॉर्न इन द कोवेलेंट बॉन्ड. सिमिलरली अनदर साइड, अगर हमने आयोनिक बॉन्ड लिया कोई लाइक LiF, तो Li1 प्लस एंड F1 माइनस, चलो सिंपल है ये, लेकिन यहां पे जो लिथियम का जो एक इलेक्ट्रॉन लूज हुआ और वो इलेक्ट्रॉन रखेगा कौन? फ्लोरीन. तो लिथियम उसके पोलराइजेशन पावर ज्यादा है, जिससे बॉन्ड कौन सा था? आयोनिक, लेकिन वो अपने इलेक्ट्रॉन को भी अभी अभी भी अट्रैक्ट करता है आफ्टर डोनेशन. लिथियम तो 100% इलेक्ट्रॉन रिलीज ही करेगा, फ्लोरीन गेन करेगा, तो यहाँ पे लिथियम का ये पोलराइजेशन कैरेक्टरिस्टिक हुई कि जिससे जो इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन को दे दिया है उसको थोड़ा अट्रैक्ट करता है, जिससे यहाँ पे पोलराइजेशन हुआ, जिससे यहाँ पे कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक इंक्रीज हुई. तो चलो यहाँ पे दोनों, अभी तक आप तो यही पढ़े थे आयोनिक बॉन्ड मतलब
transfer of electron. One element releases electron, another element gains the electron. Similarly, covalent bond means and have one or more or two or three electrons are shared between two atoms. And a single, double or triple covalent bond is generated. तो यही पढ़ा था यहाँ पे transfer of electron, यहाँ पे sharing of electrons. लेकिन यहाँ पे due to the difference of electronegativity, यहाँ पे ionic characteristic increase हुई. और due to the polarization power, तो 11th में एक topic था Faisan's rule. Not Z, it's a J. ओके, इसमें ये आता है. तो यही स्टेटमेंट यहाँ पे दिया है कि अगर हमने SnCl2, PbCl4, SbCl5, UF6 की बात करें तो यहाँ पे कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा होगी. किससे रिस्पेक्टिवली, मतलब SnCl2 और SnCl4 कौन सा ज्यादा कोवेलेंट? SnCl4. PbCl2, PbCl4, then PbCl4 is more covalent. SbCl5 and SbCl3, then SbCl5 is more covalent. And same UF6 and UF4, then UF6 is more covalent. तो बॉन्ड होगा यहाँ पे आयोनिक, लेकिन यहाँ पे कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक इंक्रीज होगी. तो जिसमें ऑक्सीडेशन नंबर ज्यादा होगा वो ज्यादा कोवेलेंट होगा लोअर वन से. ओके, चलो एंड नेक्स्ट, reactivity of the halogens towards other halogens. तो पीछे एक थियरी दी है इंटर हेलोजन कंपाउंड. सो वन हेलोजन इज अटैच्ड विथ अदर हेलोजन बाय सिंपल कोवेलेंट बॉन्ड बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. तो इससे आपको एक्स एक्स डैश, एक्स एक्स डैश थ्री, एक्स एक्स डैश फाइव एंड एक्स एक्स डैश सेवन, ऐसे आपको चार कंपाउंड्स आपको मिलेंगे. ओके, और यहां पे आपको याद रखना है तो ये जो डैश वाले जो हेलोजेंस है ना, कौन से? ये डैश वाले हेलोजेंस. तो डैश वाले हेलोजेंस, तो इनकी साइज जनरली स्मॉल होगी और इनकी साइज लार्ज होगी. मतलब जो डैश वाले हैं उनका ऑक्सीडेशन नंबर हम माइनस वन कंसिडर करेंगे और उसके रिस्पेक्ट में भी दूसरे का वाले का होगा. क्या होगा? एक्स एक्स डैश का यहाँ पे प्लस वन, फॉर एक्स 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 डैश थ्री तो यहाँ पे होगा प्लस थ्री, प्लस फाइव एंड हियर इज प्लस सेवन. तो वो पीछे टॉपिक दिया है तो उसमें वो आएगा. ओके स्टूडेंट्स, तो चलो आज का जो फंडामेंटल था ये हमने कंप्लीट किया. थियोरी मिनिमम थ्री टाइम्स लिखो. ओके, और मिनिमम एक वीक तक इसका रिवीजन करो जिससे थियोरी लर्न हो जाएगी. मेन आपको एमसीक्यू के बेस पे इसमें आपको लर्न करना है. ओके स्टूडेंट्स, तो चलो इसी के साथ आज का लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट हुआ.